નમસ્કાર દર્શક મિત્રો આપ જોઈ રહ્યા છો સાઈ ગ્રુપ અમલીકરણ કરવામાં આવી રહ્યું છે પોલીસ દ્વારા સુરત તમામ જનતાને અપીલ કરવામાં આવી રહી છે ત્યારે સુરતના તમામ લોકો હેલ્મેટ પહેરે તે હેતુથી સુરતની સામાજિક સંસ્થાઓ ખાનગી સંસ્થાઓ અને સરકારી તથા અર્ધ સરકારી કચેરીઓમાં હેલ્મેટ નું વિતરણ પણ કરવામાં આવી રહ્યું છે ત્યારે સુરત સિવિલ સિવિલ સ્ટાફ ને હેલ્મેટ નું વિતરણ કરવામાં આવ્યું હતું નર્સિંગ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા સાથે ડીસીપી ઈસીબી અને પોલીસ કર્મીઓ પણ હાજર રહ્યા હતા તથા સિવિલ હોસ્પિટલના આરએમઓ ડોક્ટર કેતન નાયક સહિત સિવિલ હોસ્પિટલના મેડિકલ ઇન્ચાર્જ ડોક્ટર ઇકબાલભાઈ કડીવાલા સહિત હાજર રહી સિવિલ હોસ્પિટલના સ્ટાફ ને હેલ્મેટ પહેરાવ્યા

परंतु आपकी खुद को बचाने के लिए और आपके परिवार को बचा के रखने के लिए सुरक्षित बचा के रखने के लिए ये हेलमेट पहनना बहुत ही अनिवार्य है अकस्मात एक्सीडेंट हम लोग रोड पे देख रहे हैं अगर हेलमेट अगर पहना होता तो हम लोग यही एक अफसोस हरदम रह जाता है कि अगर हेलमेट पहने उसकी जिंदगी बच गई होती और उसके परिवार को आज दुख नहीं झेलना पड़ता परंतु जो लोग शॉर्टकट मारने कोशिश करते हैं या ये आ, देखते हैं जो कि हमें कौन देख रहा है अभी निकल जाएंगे छोटी दूरी पर जाना है तो एक्सीडेंट कभी भी हो सकता है आपकी गलती से नहीं बल्कि सामने वाले गलती से हो सकता है इसलिए सभी से रिक्वेस्ट है हेलमेट पहने और आज से हम लोग ये हमारी ड्राइव अभी दस बजे चालू हो रही है जो ड्रोन कैमरा को भी हम लोग यूज़ करेंगे चार रास्ता जहाँ भरचक भीड़ रहती है वहाँ यूज करके वीडियो को रिकॉर्डिंग करके जितने लोग नहीं पहने उनका हम लोग ई चलान जनरेट करेंगे जो है और स्थल ऊपर भी हम लोग समाधान शुल्क लेंगे और बारम्बार जो वायलेशन करेगा उसका लाइसेंस भी कैंसिल कराएंगे और बिना लाइसेंस में जाने वाला आदमी के ऊपर भी बी एन में गुना भी दाखिल होगा एम में गुना दाखिल हम करेंगे जिससे सभी से रिक्वेस्ट है कि आप हेलमेट पहनिए अपने को सुरक्षित रखिए रखिए और अपने परिवार को सुरक्षित रखिये बस वही दुखद बात है इसमें भी अगर आप देखिए हेलमेट पहना होता जो है तो ऐसे बनाव नहीं बनते जो है इसीलिए बारम बार हम लोग बोलते हैं हमारी जो स्टडी हम लोग जो अभ्यास किए जो हमारा एनालिसिस हुआ है उसमें भी जितने लोग की डेथ रोड पे हुई है सूरज शहरों से आधे लोग तो वो थे जो हेलमेट अगर पहने होते सब बच गए होते तो डेढ़ सौ के आसपास लोग तो ऐसे डेथ हुई जो बिना हेलमेट हम इसके बारे में कोई कमेंट नहीं करना चाहते लोगों की सुरक्षा हमारे लिए अटमोस्ट इम्पोर्टेंट है और सरकार से सूचना है और हाई कोर्ट की बारम्बार इसके बारे में जो है गाइडलाइंस है कि इमिडियटली हेलमेट सब लोग पहने जो है तो उसका हम लोग पालन कर रहे हैं किसी इंडिविजुअल व्यक्ति के बारे में कमेंट नहीं कर सकते ઈવી કઈ હોસ્પિટલ છે જ્યાં કેન્સર માટે સર્જરીની સેવા હોય કેમોથેરાપીની સારવાર હોય રેડિયેશનની સારવાર હોય પીટી સીટી સ્કેન હોય કેન્સરની પેથોલોજી હોય મેમોગ્રાફી હોય એટલે કે બધું જ હા બધું જ સારવાર એક જ હોસ્પિટલમાં હોય તે છે નવસારી નિરાલી કેન્સર હોસ્પિટલ